बहन, ये देखो मैं तुम्हारे लिए बड़ी वाली मौसमी लाया। हाँ ठीक है भाई, पर ये देखो लकड़ी जल गई। हाँ, कैसे ये जल गई? लाओ देखो तो इसे। अरे बहन, ये देखो लकड़ी ही अंदर कमजोर थी तभी ये जल गई। पर तुम चिंता मत करो, मैं जा रहा हूँ लकड़ी बनवाने। हे भैया जी, आप एक सब्जी काटने वाली लकड़ी बना दो तो। ठीक है भाई, चलो मैं पहले आरे से लकड़ी को काट लेता हूँ। अब भाई तुम दोनों इस लकड़ी इस पर जल्दी से रखवा दो। चलो अब मैं भाई के बहन के लिए जल्दी से सब्जी वाली लकड़ी बना दूं। भाई ने मुझे धीरे से कहा कि भैया जी आप तो लकड़ी बना देंगे, पर मेरे पास लकड़ी के पैसे भी नहीं हैं। और वे कहें कि मैंने अपने बहन से कहा कि मैं लकड़ी लेकर आऊंगा तुम्हारे लिए। और मैंने भी उनसे कह दिया कि भाई जब बहन की बात है तो मैं भी आपसे एक भी पैसा नहीं लूंगा। तुम कितनों भी अच्छे काम कर लो पर ये सभी लाइक और सब्सक्राइब नहीं करेंगे। नहीं, ये बहुत ही अच्छे हैं, मेरे काम पर जरूर लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। प्लीज आप कर दीजिए।